अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आपका भाई राज़िक शाह ते तुसा देख रहे हैं राज़िक टीवी हासिलपुर। जनाब अज बाएं वास्ते माशाल्लाह दो बच्चे लैके हाजिर हो जनाब। एक जनाब नागरे प्रिंट विच और दूसरा जनाब मक्खी चीने प्रिंट दे विच। बकरे माशाल्लाह दो में ज़बरदस्त ने, लंबाइयाँ खड़ाइयाँ बिल्कुल खूबसूरत और उम्र जनाब 4 तो 4.5 महीने जनाब उम्र है भाई। और रेट भी बिल्कुल जनाब इंशाल्लाह बैन मुनासिब दिशा इंशाल्लाह। तो प्योर माझे तो जनाब तकरीबन कान भी लंबे और लंबाइयाँ पूछल सीधे माशाल्लाह बेहतरीन जानवर इन पर नकौड़ा फेस। और घरेलू बच्चे ने जनाब एक कोई मंडिया दे नहीं कोई कुछ नहीं, एक भाई को खड़े ने। और रेट भी जनाब बिल्कुल मुनासिब बयान दे सा। बाकी पहले तुम जनाब जानवर चेक करो, प्योर नागरा माशाल्लाह प्योर नागरा जनाब बच्चा है भी आ। ये जनाब काली पट्टी चाल रही है उत्ते जनाब बिल्कुल ये नागरा की शनाखत है। पूछल भी काला, बैक साइड काली माशाल्लाह, बाकी मत्था भी काला, कान भी। बाकी फेस चेक करो, चिट्टियां अखां दे विच बच्चा माशाल्लाह बहुत ही प्यारा बच्चा माशाल्लाह जनाब ज़बरदस्त। ये चेक करो जनाब, कान भी माशाल्लाह चंगे माशाल्लाह लंबे लंबे कान हैं। ये चेक कर सकते हैं। रेट अगर जनाब तुम कट्ठे ले सो तो कट्ठे का रेट भी तुहानू दस देना। पहले दूसरे नंबर वाला बकरा चेक कर लो। ये माशाल्लाह मक्खी चीना बकरा जनाब बहुत ही प्यारा बकरा माशाल्लाह। लंबाई चेक कर लो माशाल्लाह बच्चे की बहुत ही प्यारी। 4 4.5 महीने जनाब उम्र है भाई बिल्कुल ही। और कलर क्वालिटी का चेक करो माशाल्लाह 2024 की कुर्बानी तो माशाल्लाह चंगे बकरे तैयार हो जाते हैं अगर खिदमत कर सो तो। ये भी कान लंबे, ये भी माझे का बच्चा है भी जनाब। लंबाई चेक करो, पूछल सीधे माशाल्लाह खड़े पूछ माशाल्लाह। ये चेक कर लो माशाल्लाह बहुत ही प्यारा है भैया। रेट भी बयान बिल्कुल मुनासिब हो सी। जेड़ा भाई रबता करते हैं इंशाल्लाह उस भाई ने जानवर का रेट दसता जाए इंशाल्लाह। जेड़ा भाई खरीदना चाहता है फाइनल रेट होना कोई बहस नहीं जनाब। 23 हज़ार रुपये जनाब तो बच्चे लग जाए। काफ़ी दोस्त अगर रेट कराओ देना तो 25 हज़ार 26 हज़ार 23 हज़ार जनाब बच्चे ला दे सा। रबता नंबर स्क्रीन पर 4 इस नंबर पर जनाब तुम रबता करके ना ये जानवर खरीद सकते हैं। बाकी जेड़ा भाई रबता करते इंशाल्लाह उस भाई ने इंशाल्लाह जानवर मिल जाते हैं। बरीक पशम विच माशाल्लाह बहुत ही प्यारा। ये चेक करो, नकौड़ा भी चेक कर सकते हैं माशाल्लाह बहुत प्यारा बच्चे का है। घरेलू भी ना जनाब हत्थों तो थोड़ा जिहा खाजदा है ताई। झालर पट्टी चंगी, लंबे कान माशाल्लाह। ते कलर माशाल्लाह चेक करना बरीक कलर दे विच।